हाँ जी, सबको नमस्कार। मैं बलजिंदर सिंह न्यूजीलैंड से और उम्मीद करता हूँ आप सभी लोग मज़े से सब ठीक ठाक। हाँ जी, बहुत से भाई लोगों को हिंदी में बोल रहे हैं कि आप वीडियो बनाइए, तो मुझे वैसे कोई प्रॉब्लम नहीं है हिंदी में भी वीडियो बनाने में। आज का एक वीडियो और है। बहुत सारे बड़े दिन से कमेंट्स आ रहे थे और अभी स्पेशल एक अपने ब्रदर का आया था कमेंट्स फ्रॉम हरियाणा। कपिल कपिल ओला, जो कि आई थिंक वेटरनरी डॉक्टर भी हैं। उन्होंने हरियाणा यूनिवर्सिटी से आई थिंक उन्होंने बीवीएससी की है। उन्होंने मस्टार्डस के बारे में पूछा था। और और भी भाई लोग गुजरात से ब्रदर थे, उन्होंने भी मेरी वैसे पंजाबी वाली सुनी थी वीडियो। उन्होंने बोला कि आप प्लीज़ एक हिंदी में बना दें तो बढ़िया है, क्योंकि आज हम बात करेंगे जी मस्टार्डस की। सो आई थिंक हिंदी में इंडिया में अपने कुछ और बोलते हैं इसको। वैसे मुझे वो नाम नहीं पता, लेकिन शायद आप समझ गए मस्टार्डस क्या है। जो ये एक दूध थनों की बीमारी है, जो कि लेवे के अंदर इन्फेक्शन के साथ होता है। और ये पूरा वर्ल्ड वाइड है, दुनिया की हर कंट्री में मस्टार्डस की प्रॉब्लम है। और न्यूजीलैंड में ये कॉमन है सबसे ज़्यादा, और सबसे कॉमन प्रॉब्लम है डेयरी फार्मिंग के अंदर। और स्पेशली जो वो हरियाणा वाले ब्रदर थे कपिल जी, उन्होंने कहा था कि ट्रीटमेंट में आप कौन से एंटीबायोटिक्स हम यूज़ करते हैं यहाँ पे। मैं आपको वो सभी एंटीबायोटिक्स भी दिखाऊंगा कि उनमें एक्टिव इंग्रेडिएंट्स क्या है और हम लोग कैसे मैनेज करते हैं मेस्टार्डिस को। और देखिए सर जी, मेस्टार्डिस मेनली एक बैक्टीरियल डिजीज़ है, बैक्टीरिया से होता है। दो कॉमन बैक्टीरिया हैं पूरे वर्ल्ड के अंदर जो कि ये कॉज करते हैं। वैसे तो इनके आगे बहुत सारे डिफरेंट मतलब जैसे बायोलॉजी में इनके बायोलॉजिकल नाम जो होते हैं बैक्टीरिया के, तो लाइक जीनस फैमिली होती है ना दो, तो जीनस उनका तकरीबन एक ही है, तो उनकी फैमिलीज आगे फैमिली एक है सॉरी, लेकिन उनके नाम अलग अलग हैं सभी के। और जो दो बहुत ज़्यादा कॉमन है वो एक तो है जी स्ट्रेप्टोकोकस बैक्टीरिया है, और एक है स्टेफिलोकोकस। ये दोनों बड़ी कॉमन बैक्टीरिया हैं जो कि मेस्टार्डिस को कॉज करते हैं। और मेस्टार्डिस का सबसे बड़ा रीज़न वैसे न्यूजीलैंड में सबसे ज़्यादा तब होता है जैसे स्प्रिंग में होता है, जून से लेके जुलाई अगस्त सितंबर तक, क्योंकि ये विंटर टाइम है न्यूजीलैंड में और यहाँ पे बरसात बहुत होती है विंटर में। तो आप समझ ही गए होंगे, क्योंकि गाय यहाँ पे खुली रहती हैं। और इंडिया में भी जैसे अपने चलो बांध के रखते हैं यहाँ अंदर, इंडोर सारा कुछ। मेन रीज़न है मेस्टार्डिस होने का सर जी, मड, गारा। जैसे बरसात हो गई तो मड हो गई, मिट्टी मतलब पानी में मिक्स हो गया। तो मोस्टली ये बैक्टीरिया मड में जिंदा रहता है, वहीं पर रहता है ज़मीन में। और जब उसको सूटेबल टेम्परेचर मिलता है और एनवायरनमेंट मिलता है तो ये बैक्टीरिया मतलब फिर मिट्टी में मिक्स हो जाता है। और जब गाय मान लो या भैंस, ज़्यादा गायों में मैंने ज़्यादा देखा है, और जब वो मिट्टी में बैठ जाती है, गीले में बैठ के गारे में उनका लेवा लग गया नीचे, ऑब्वियस वो लगेगा भी नीचे, तो वो बैक्टीरिया है वो मड के जरिए, जब थानों में वो मड लग जाता है तो बैक्टीरिया अपनी जो जो नेवल होता है, जो अंदर जो सुराख होता है थन के अंदर, उसके थ्रू वो अंदर चला जाता है। और अंदर जाने के बाद वो अपना जो काम शुरू करता है और लम्प्स गाय को या पशु को मेस्टार्डिस हो जाता है। आप सभी में से कॉमन देखा होगा मेस्टार्डिस कैसा होता है कि जब दूध थन वार्म हो जाता है, स्वॉलन हो जाता है, और जब आप उसका दूध दूध निकालोगे हाथ से तो उसमें जैसे मान लो लम्प्स आएंगे, दूध का कलर चेंज हो जाएगा। जैसे रबड़ी बनाते हैं अपने इंडिया में, जैसे पंजाबी में कड़ी बोलते हैं, तो वैसा मतलब गाढ़ा हो जाएगा। जैसे कस्टर्ड नहीं अपने डेजर्ट बनाते हैं मीठा, ऐसा मतलब बहुत गाढ़ा हो जाएगा, थिक हो जाएगा दूध। तो ये इसके अर्ली साइंस हैं। उसके बाद जैसे लम्प्स आने शुरू हो जाएंगे, या कई बार पानी और दूध मतलब फैट है वो दोनों अलग अलग आते हैं, या कई बार ओनली पानी ही निकलता है, मतलब स्मेली होता है पानी।
और ये इसीलिए होता है क्योंकि ये बैक्टीरिया के अलग अलग आगे डिविजन्स हैं, वो अलग अलग तरह का बैक्टीरिया अलग अलग तरह के ही सिम्टम्स दिखाता है, लेकिन ये इस सभी को मैस्टाइटिस ही बोलते हैं। और दूसरी बात, मैस्टाइटिस दो प्रकार का हम यहाँ पे आइडेंटिफाई करते हैं। एक को बोलते हैं सब क्लिनिकल मैस्टाइटिस और एक को बोलते हैं क्लिनिकल मैस्टाइटिस। सब क्लिनिकल मैस्टाइटिस वो होता है जो मान लो अर्ली साइंस होते हैं। मान लो एक लम्स निकला, उसके बाद दूध साफ हो गया, तो मान लो हम उसकी कोई निशानी या कोई पेंट लगा के ऐसे लेवे पे डाल देते हैं अभी कौन से थन से जो भी प्रॉब्लम थी, तो वो जब अगले दिन 3-4 दिन हम उसको पूरा मॉनिटर करते हैं, देखते हैं, ध्यान रखते हैं कि कब वो गाय आएगी, उसका नंबर रिकॉर्ड कर लेते हैं, हर रोज़ उसको स्ट्रिप किया जाता है। और न्यूजीलैंड में ऐसी बहुत से गाय हैं जो पूरा साल सब क्लिनिकल मैस्टाइटिस में रहती हैं, मतलब उनके लम्प्स भी नहीं आता और उनके स्मेटिक सेल जो होता है, क्योंकि स्मेटिक सेल का डायरेक्ट कनेक्शन है मैस्टाइटिस से। जब आपके हर्ड में मैस्टाइटिस होगा तो आपका स्मेटिक सेल जो गाय का है वो ऊपर चला जाए। पस सेल्स होती हैं दूध के अंदर जिनको स्मेटिक सेल बोलते हैं, स्मेटिक सेल काउंट। और अगर वो एक लिमिट से 400 या ऊपर चला जाए तो उसकी ग्रेड आ जाती है, हमें फाइन लगता है क्योंकि आपका दूध की क्वालिटी अच्छी नहीं है। तो ये अपना टॉपिक नहीं है। और दूसरा है क्लिनिकल मैस्टाइटिस। क्लिनिकल जो प्रॉपर लम्प्स आने शुरू हो जाए, प्रॉपर मैस्टाइटिस हो गया, और क्लिनिकल मैस्टाइटिस को हम जितनी जल्दी हो सके ट्रीट करना चाहिए, मतलब आपको 10 मिनट भी लेट नहीं होना चाहिए। और न्यूजीलैंड में ये भी एक टेक्नोलॉजी है कि एक छोटा बॉक्स, एक मशीन है जो बिजली से चलती है, वो आती है, वो मिलती है, हाँ अपने बाय कर लेते हैं। उसमें क्या है कि उसमें सैंपल्स, मान लो आपको किसी गाय को मैस्टाइटिस हो गया, आपने उसका सैंपल भरना है एक ट्यूब के अंदर, और वो ट्यूब जो है वो मशीन के अंदर रखी जाएगी और उसको ऑन कर दिया जाएगा। सो उसका जो डायरेक्ट लिंक है वो आपके वेट्स जो होते हैं, आपके जो डॉक्टर्स हैं पशु को देखते हैं, उनके साथ होता है। क्लाउड बेस्ड होता है, वो हवा में ही उसका अपना डाटा भेज देता है वो। और यहाँ मतलब आप अपने वेट्स के पास ले जाओ, अगर आपके पास नहीं है वो मशीन, तो वो 24 घंटे लेती है। सो उसकी सिर्फ एक ही प्रॉब्लम है कि वो 24 घंटे लेती है। 24 घंटे बाद वो ये बताएगी कि जो गाय को मैस्टाइटिस हुआ है वो प्रॉपर कौन सा बैक्टीरिया है, बैक्टीरिया का नाम बता देगी। और फिर उससे ये फ़ायदा है कि आप प्रॉपर ड्रग यूज़ कर सकते हो, क्योंकि फार्म पे 2 या 3 कॉमन ड्रग्स हम रखते हैं। हो सकता है कि वो कुछ स्पेशल बैक्टीरिया आ गया हो या एक अनकॉमन बैक्टीरिया हो जो हम ड्रग अगर जो अपने पास है वो लगाएंगी तो वो काम नहीं करेगी। पर उसकी एक प्रॉब्लम है कि 24 घंटे वेट करना पड़ेगा तब तक को, मतलब अगर ऐसा बैक्टीरिया, एक ई कोली बैक्टीरिया भी, ई कोली मैस्टाइटिस भी होता है, अगर वो हो जाए तो पशु 12 घंटे में मर भी जाता है, तो इतना ज़्यादा जल्दी इन्फेक्शन उसका हो जाता है। तो हम लोग ध्यान कैसे रखते हैं कि अभी हमें कैसे पता चलेगा कि कौन सी गाय को मैस्टाइटिस है। अभी जैसे नई टेक्नोलॉजी जो न्यूजीलैंड में आ रही है या आ गई है, बहुत से लोगों ने इसे लगाया भी है, तो वो शेड के अंदर ही सब कुछ होता है। मतलब उनके स्पेशल सेंसर्स होते हैं दूध के अंदर, मतलब जो कप्स के अंदर, या हर एक कप्स का या एक कंप्यूटर द्वारा मॉनिटर किया होता है। जो भी गाय के कप लगेगा उसका नंबर वो स्कैन करता है और उसका दूध पूरा मॉनिटर होता है, क्योंकि वो एक कांच की नलियों से दूध गुजरता है ऐसे। तो अगर दूध के अंदर ब्लड आ गया, मान लो हल्का सा रेड कलर का ब्लड दूध है, या उसमें हल्के से लम्स है या कुछ भी आया, तो वो कंप्यूटर आपको उसी वक्त आपको एक नोटिफिकेशन आ जाएगा कि ये नंबर गाय की के दूध में कोई प्रॉब्लम है, आप चेक कीजिए। तो आप डायरेक्ट उस काम को चेक कर सकते हो। और अगर प्रॉपर मैस्टाइटिस हुआ तो वो आपको बता देगा कि इस गाय को मैस्टाइटिस है। और जिनके वो नहीं है वो क्या करते हैं, जब अपने टैंकर दूध लेके जाता है, ट्रक आता है दूध उठाने, तो वो एक डॉकेट छोड़ के जाता है हर रोज़ का कि कितने लीटर वो ले गया, और उसके ऊपर पिछले तकरीबन 1 हफ्ते या 10 दिन का पूरा डाटा हुआ उस पर होता है कि मतलब सोमैटिक सेल कितने थे, फैट कितनी थी, प्रोटीन कितनी थी, आपका मिल्क सॉलिड कितना था, लीटर कितना था, टेम्परेचर क्या था, ठीक है जी, पिछले साल का इस साल का कंपैरिजन प्रोडक्शन का टोटल होता है। तो उसमें हम सोमैटिक सेल को मॉनिटर करते हैं, उसमें रीडिंग होती है हर रोज़ की, मतलब आज जो दूध लेके उठा के ले गया उसका कल रिजल्ट आ जाएगा इसमें सोमैटिक सेल क्या थे। तो जब मान लो वो सोमैटिक सेल हम देखते हैं कि हाँ यार अपना स्केल है कि 300 से ऊपर नहीं जाना चाहिए, या हमारे पास अभी जिस कंपनी का दूध लेके जाते हैं सभी की ऐप्स है, स्मार्टफोन पे आप अपनी उनकी ऐप्स डाउनलोड कीजिए, आप अपना फार्म लोड उस पर लोड कर लीजिए,
तो आपके फ़ोन पे नोटिफिकेशन आ जाती है, भैया आपकी सोमेटिक शेल है जो वो वार्निंग लेवल के पास आ गई है। और तब हम क्या करते हैं, पूरा हर्ड जितना भी है हम वो स्ट्रिप करते हैं। एवरी सिंगल काव, एवरी सिंगल टीट जो है, थन है, चारे थन को दो दो तीन तीन नीचे कप लगाने से पहले कंक्रीट पे उसको नीचे से स्ट्रिप करके देखते हैं। और जिसमें से भी अगर किसी को मास्टाइटिस होगा तो वही एक तरीका है, जिसके पास वो ऑटोमेटिक सिस्टम नहीं है तो स्ट्रिप करना पड़ता है पूरा हर्ड। और जब भी वो निकलती है मास्टाइटिस वाली गाय तो उसको हम ट्रीट कर देते हैं। और दूसरा तरीका है, जब हम फिल्टर होता है, जब हम दूध मिल्किंग करते हैं प्रॉपर, जब मिल्क जैसे कप से होके मिल्क रिसीवर कैन में जाता है, वहाँ से एक पंप उठाता है, मिल्क लाइन में से जाता हुआ, मतलब पूरे कूलिंग सिस्टम में से होता हुआ वो वेट में चला जाता है, जहाँ पे बल्क फ्यूल टैंक होता है जिसमें वो हम दूध भर के रखते हैं जब तक टैंकर नहीं आएगा। तो रास्ते में एक फ़िल्टर लगा होता है, फ़िल्टर करने के लिए। मान लो पीछे से कोई कोई मतलब कोई मिट्टी का काना आ गया दूध में लड़के, जहाँ हो सकता थन में कुछ मिट्टी की लगी हो, हमें नहीं पता चला, हमने कप लगा दिया तो वो सक करके चली गई, तो वो फिल्टर रोक लेगा वहाँ पे। और यहाँ कोई जैसे बाल होता है गाय का, वो चला गया तो वो फिल्टर वहीं रोक लेगा सब कुछ। तो जब हम वॉश करते हैं प्लांट आफ्टर मिल्किंग, तो वो फिल्टर चेक करते हैं अपने, और फिल्टर में अगर लम्प्स फंसे हों, क्योंकि वो जो भी पीछे से आएगा लम्प्स बड़े मोटे होते हैं, बड़े होते हैं, इतने बड़े साइज़ के होते हैं, इतने बड़े साइज़ के होते हैं, तो वो फिल्टर बहुत बारीक होता है, तो वो दूध ही अंदर जाता है, वो जो भी पीछे से आए वो वहीं रोक लेगा। तो ये भी एक निशानी है कि हम जब भी देखते हैं कि यार फिल्टर में लम्प्स आए हुए हैं, तो हमें पता चल जाता है कि हर्ड में कोई गाय है जिसको मास्टाइटिस है, तो हम फिर उसको स्ट्रिप करना पड़ता है। तो ऐसे हम इसको मॉनिटर करते हैं। अभी जो हम ड्रग्स यूज़ करते हैं, मैं उसको थोड़ा मैं बताऊंगा। देखिए यहाँ पे 5-6 कॉमन ड्रग्स हैं जो कि हर फार्मर अपने फार्म पे रखता ही है, और ये सभी एंटीबायोटिक्स हैं। और लेकिन इन सभी एंटीबायोटिक्स का भी हम एक स्केल में रखते हैं कि जब जितना, अगर मान लो आपने अर्ली डिटेक्ट कर लिया और अभी वो मास्टाइटिस जब शुरू हुआ है, तब हम एक स्पेशल, वो भी एंटीबायोटिक है, वो थोड़ी मतलब कह लो कि इतनी स्ट्रांग नहीं है ड्रग, वो लगाते हैं। और मान लो थोड़ा हमें लेट हो गया, लेट हमने डिटेक्ट किया, लेट पता चला किसी को मास्टाइटिस, थोड़ा वर्स मास्टाइटिस है, तो हम एक थोड़ी स्ट्रांग है वो लगाते हैं। और अगर एक से ज़्यादा थानों में एक साथ मास्टाइटिस हो गया, ऐसा भी होता है कि चारों थानों में एक साथ मास्टाइटिस भी हो जाता है, मतलब ये कॉमन नहीं है। मतलब एक साल में जैसे हमारे पास 450 गाय है, एक साल में 1-2 गाय तो ऐसी मिल जाती है जिनके चारों थानों में इन्फेक्शन होकर मास्टाइटिस हो जाता है। तो उसके लिए हम डिफरेंट टाइप का एंटीबायोटिक यूज़ करते हैं। सो पहले मैं आपको उनको नाम बता दूं। एक तो है जी इंट्रासिलिन। इंट्रासिलिन है, ये भी एक ऐसी ट्यूब होती है, जैसे ये ट्यूब है, तो ये कैप है, मतलब इसका कैप उतर जाएगा, और ये सभी थन के अंदर लगता है जिसमें मास्टाइटिस हुआ है, तो उसके अंदर ये पूरी ड्रग चढ़ा दी जाती है। इंट्रासिलिन है, ओबेनिन है, और पेंथाजेक्ट है। पेंथाजेक्ट इंजेक्शन है जो कि गर्दन में लगता है दोनों साइड, हाफ हाफ। और ये है, ये इसका नाम है पेनक्लॉक्स, ये उल्टा लिखा क्योंकि सेल्फी कैमरे में है। पेनक्लॉक्स है 1200। ठीक है जी। हमारे फार्म के ये सबसे पहली ड्रग है जो हम यूज़ करते हैं, सबसे कॉमन है। उसके बाद है सर जी, ये थोड़ा बड़ा है, मेस्टालोन। मेस्टालोन के अंदर ये 10 ml का है, इसमें 10 ml ड्रग है। और पेनक्लॉक्स में है सर जी, इसमें कितना है, इसमें इन्होंने बताया नहीं है, आई थिंक ये छोटा, इसमें 5 ml होगी पक्का। सो पेनक्लॉक्स के अंदर जो एक्टिव इंग्रेडिएंट है वो मैं पढ़ के बता देता हूँ। इसमें है सर जी, कंटेन्स 1000 मिलीग्राम प्रोकेन पेनिसिलिन। सो प्रोकेन पेनिसिलिन है, प्लस 200 mg ऑफ क्लोक्सासिलिन। सो ये सबसे कॉमन जो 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 ड्रग है वो यूज़ करते हैं। और जो भी मैं इसका 3 इंजेक्शन लगते हैं सर, 3 ट्यूब्स लगती हैं एवरी आफ्टर 24 आवर्स, 24 घंटे बाद। जैसे हमने मॉर्निंग में शुरू किया, तो आज की मॉर्निंग, कल की मॉर्निंग और परसों की मॉर्निंग, ये तीनों इफेक्टेड, जो एक इफेक्टेड थन था, जो एक अडर था, जो एक साइड का, उसमें ये तीनों इंजेक्शन एक एक दिन करके लगेंगे। और इसका विद होल्डिंग पीरियड है। विद होल्डिंग पीरियड का मतलब होता है कि
ये क्योंकि ये एंटीबायोटिक है, पेनिसिलिन है, तो इंजेक्शन लगने के 5 दिन बाद तक हम वो दूध यूज़ नहीं करते गाय का, बेच नहीं सकते, हमें मतलब वो उसको डंप करना पड़ता है, फेंकना पड़ता है यूं ही। और लास्ट ट्रीटमेंट के बाद अगली मतलब जैसे आज कल परसों लास्ट ट्रीटमेंट होगा, और उसके बाद अगले 5 दिन हम इसका दूध यूज़ नहीं करेंगे। और मीट का भी इसका 10 डेज का मीट का विद होल्डिंग है, ये लगने के बाद अगले 10 दिन तक हम उसका फैक्ट्री नहीं बेच सकते गाय को। और दूसरा है सर जी, ये थोड़ा स्ट्रॉन्ग ड्रग है, मेस्टालोन। इसके अंदर 4 डिफरेंट इंग्रेडिएंट्स हैं इसमें सर जी। ईच 10 ml के अंदर, इसके 10 ml के अंदर क्या क्या चीज़ है, एक तो है 200 मिलीग्राम ऑक्सी टेट्रासाइक्लिन हाइड्रोक्लोराइड, ठीक है जी। 100 mg है ओलिनाडोमाइसिन, 100 mg है नियोमाइसिन, और 5 mg है प्रीडिनोसोलोन। सो वैसे अगर आप गूगल कर लोगे तो आपको इसका पूरा डिटेल आ जाएगा उसका, MESTALONE, मेस्टालोन। और इसका है पेनक्लॉक्स, PENCLOX, पेनक्लॉक्स, मेस्टाइटिस ड्रग्स। तो आप उसकी पूरी डिस्क्रिप्शन इसकी पढ़ सकते हो। ये भी 24 घंटे बाद लगती है ट्यूब, 3 ये लगती हैं। इसको दोनों को रिपीट कर सकते हैं। अगर मान लो अभी भी आपको लगता है कि थोड़ी अभी लम्फ्स आ रहे हैं, तो आप 1 या 2 इंजेक्शन और लगा सकते हो, लेकिन 3 तो लगाने हैं। और इसका जो विदहोल्डिंग पीरियड है वो सर थोड़ा ज़्यादा होता है। इसका है 8 मिल्किंग्स, लास्ट ट्रीटमेंट के बाद अगले 8 दिन आप इसका दूध यूज़ नहीं कर सकते, और मीट का है 1 महीने का। और दूसरी बात ये भी है कि हम फार्मर क्या करता है, वही इंजेक्शन बाय करता है, ट्यूब्स बाय करता है जिसमें कम से कम विदहोल्डिंग पीरियड हो। ये सस्ती है, ये महंगी है, लेकिन इसका मीट का विदहोल्डिंग 10 दिन का है और दूध का 5 दिन का है। इसका दूध का 8 दिन का और मीट का 30 दिन का है। तो मान लो बाई चांस आपको अगर वो गाय कल करनी पड़ गई, उसको फैक्ट्री भेजना पड़ गया, तो आपको 30 दिन वेट करना पड़ेगा, इसमें 10 दिन करना पड़ेगा। तो फार्मर थोड़ा महंगा ड्रग बाय कर लेते हैं क्योंकि इसमें विदहोल्डिंग कम है, 3 दिन आपको दूध कम डंप करना पड़ेगा, तो इसलिए थोड़ा ये भी हम सोचते हैं। उसके बाद है सर जी, ये अगर एक से ज़्यादा थन के अंदर मेस्टाइटिस है या पूरे लेवे के अंदर है, पूरे अडर के अंदर है, तो हम ये मेस्टिसिलिन यूज़ करते हैं, MESTICILLIN, मेस्टिसिलिन। ये एक आपको शीशी देखी होगी, ये लिक्विड फॉर्म में है और ये गर्दन में लगता है। ये 30 ml की शीशी है, 15 ml एक साइड लगता है, सीधी सुई इंटरमस्कुलर, और सीधी सुई दूसरी साइड में, जो तो गर्दन के दोनों साइड में 15-15 ml लगाना है। इसके अंदर जो एक्टिव इंग्रेडिएंट है वो है माइक्रोनाइज्ड पेनिसिलिन G करके है कुछ, इसमें है 15 मिलियन mg जो ये एंटीबायोटिक है। इसका भी आप गूगल कर लीजिएगा, आपको आ जाएगा मेस्टिसिलिन। ये मेस्टाइटिस की सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट ड्रग है न्यूजीलैंड के अंदर, और इसको विरबक कंपनी बनाती है। ये एक फ्रेंच कंपनी है, VIRBAC। इंडिया में भी इसके आई थिंक इसके बहुत प्रोडक्ट्स आते हैं। और मैंने अभी एक और कॉमन ड्रग है, वो है इंट्रासिलिन। इंट्रासिलिन भी एक मेस्टाइटिस ड्रग है। वो उसकी एक प्रॉब्लम है कि वो 12 घंटे बाद लगाना पड़ता है, मॉर्निंग में भी आफ्टरनून में भी, और उसके भी 3 लगते हैं, मॉर्निंग, आफ्टरनून और अर्ली मॉर्निंग। और उसका विदहोल्डिंग थोड़ा लंबा है, इसलिए हम उसको यूज़ नहीं करते, तो आप उसका भी गूगल कर लीजिएगा। तो ये है सर जी। और यहाँ पे ऑर्गेनिक फार्म्स भी हैं जो मतलब फुली ऑर्गेनिक हैं, वो कोई भी एंटीबायोटिक कोई ड्रग यूज़ नहीं करते। तो मेरा एक मित्र था, मैंने उससे सुना था कि उसने काम किया था ऑर्गेनिक फार्म पे, तो उसने बताया था कि वो ज़्यादातर जैसे एप्पल का विनेगर सिरका है, सेब का सिरका, और वो ज़्यादा यूज़ करते थे, मतलब फीड के अंदर मिक्स कर दिया या ट्रॉप में डाल दिया पानी के अंदर, वो पी लेती है गाय। तो वैसे ऑर्गेनिक का मुझे इतना पता नहीं क्योंकि मैंने काम नहीं किया और मैंने ना ही उनके बारे में कुछ ज़्यादा पढ़ा भी है। तो और इन सभी के मतलब 100% रिजल्ट्स हैं। और मेस्टाइटिस आप जितनी जल्दी ट्रेस करोगे और जितनी जल्दी उसको ट्रीट कर दोगे, उतना ही फ़ायदा है, उतना ही जल्दी वो रिकवर करेगा।
और जितनी जल्दी आप ट्रीटमेंट करोगे और पता लगा के उसको आप मतलब ट्रीटमेंट करोगे, उतना ही मिल्क प्रोडक्शन पे कम असर पड़ेगा। अब जितना ही आप उसको लेट कर दिया, उतना ही दूध कम हो जाएगा उस एक क्वार्टर से, एक थन से। और 50% चांस न्यूजीलैंड में ऐसे होते हैं कि वो थन में दूध आधे से भी कम हो जाता है, क्योंकि मान लो क्योंकि गाय ज़्यादा होती है और थोड़ा अगर टाइम लग जाता है, या कई बार मतलब ऐसा होता है कि फार्मर ज़्यादा टेंशन नहीं लेता, ठीक है यार, क्योंकि और जितने बड़े फार्म्स होते हैं उनमें पता भी जल्दी नहीं लगता, क्योंकि दूध बहुत ज़्यादा होता है गायों का, क्योंकि दूध तो इकट्ठा हो जाएगा। और स्मेटिक सेल एवरेज आता है जो डॉकेट पे आता है ट्रक वाले पे, तो कई बार वो भी आ जाता है, क्योंकि उसमें उसमें थोड़ा टाइम लगता है ट्रेस करने में। सो इसका यही है कि प्रोडक्शन पे बिल्कुल असर पड़ता है सर जी। अगर मान लो एक थन में से आप 5 लीटर दूध निकाल रहे थे तो वो 3 लीटर रह जाएगा, 2 रह जाएगा अगर आपने उसको लेट कर दिया तो। और मैंने ऐसे केसेस भी देखे हैं जिनमें से वो जो एक थन होता है वो पूरा ब्लॉक हो जाता है, बंद ही हो जाता है। मतलब 100 में से कह लो कि एक एक केस ऐसा हो जाता है कि वो ब्लॉक हो जाता है थन, अगर आप उसको ध्यान से ट्रीटमेंट नहीं किया। सो ये तो है सर जी। और इसकी प्रिकॉशन क्या है, आप क्या क्या सावधानी क्या बरतोगे? एक तो ये है कि सर सफाई रखें, पशु के अंदर गारा नहीं होना चाहिए, गोबर नहीं पड़ा होना चाहिए जहाँ पे पशु बैठता है आपके घर में, ठीक है। जब जब हम विंटर में उनको मतलब अंदर बांधते हैं क्योंकि सर्दी होती है, तो उस पर प्रॉपर उसके अंदर जो बेडिंग बनाना है आपको, उसको प्रॉपर आप कुछ डालो कि वो सॉफ्ट हो, पशु बैठ जाए आराम से। और मेक श्योर कि अगर मतलब आप उसको साफ रखो, धो के रखो। जितना ही आप सफाई रखोगे पशुओं के नीचे, उतना ही कम चांस होंगे आपके मेस्टाइटिस होने के। कुछ और कारण भी हैं, जैसे मान लो आपने किसी मेस्टाइटिस थन को स्ट्रिप किया अपने हाथ से, फिर आपने वो हाथ धोया नहीं, उसी हाथ से दूसरे हाथ थन को टच कर दिया, स्ट्रिप कर दिया, तो ऐसे भी बैक्टीरिया ट्रेवल करता है। और अगर आप कप लगा के मिल्किंग करते हो, तो जब भी आप किसी मेस्टाइटिस वाली गाय को कप लगा के उसको मिल्किंग कीजिएगा, तो दूसरी गाय को लगाने से पहले उसे अच्छी तरह से पानी से धोइए। और हो सके तो आयोडीन, लिक्विड आयोडीन होता है जो स्टॉक आयोडीन, आयोडीन से उसको धो लीजिए, ये उससे भी बेटर है। अपने हाथ साफ कीजिए। तो ये भी कारण है। मान लो कई बार ऐसा भी होता है कि मान लो आपके नीचे कंक्रीट है, पत्थर का फर्श था बढ़िया, आपने उसको स्ट्रिप किया बड़े ज़ोर से, तो वो जब आपकी धार नीचे पड़ेगी कंक्रीट पे, तो उछल के वो हो सकता है कि दूसरे थनों पे लग जाए। और ये भी कारण है कि मेस्टाइटिस एक गाय से दूसरी गाय में चला जाता है। कई बार ऐसा भी होता है कि जो मेस्टाइटिस वाली गाय, अगर मान लो जैसे आपने खुली रहती है गाय, और गाय से गाय मतलब ऐसे मतलब चलती फिरती टच कर जाती हैं, उनका लेवा कई बार बड़ा बहुत ज़्यादा होता है, उनका आर्डर जो है, तो वो एक दूसरे टच कर गया, तो भी मतलब ऐसे चांसेस हैं कि मेस्टाइटिस ट्रैवल कर जाता है। और तो इसका ध्यान दीजिए, सफाई पूरी रखिए, ठीक है जी। और अगर आपकी कोई मेस्टाइटिस गाय है, उसका प्रॉपर उसकी डाइट भी अच्छी कीजिए, क्योंकि ये चीज़ें इंटरनली इफेक्ट करती हैं कि अगर मान लो उसको गाय अंडर फीड है, और ये भी कारण है कि मेस्टाइटिस हो जाता है। और अगर आप साइलेज खिलाते हो, तो मेक श्योर साइलेज कोई गला सड़ा नहीं होना चाहिए, उसमें कोई फंगस नहीं लगा होना चाहिए। साइलेज में अगर पानी चला जाए, मान लो ऊपर से अपने ढक्का था, उसको पॉलीथीन किसी चीज़ से भी बरसात हो गई, उसमें हल्का सा कोई सुराग था, उससे पानी अंदर चला गया, अगर ऐसा कोई भी जब आप फीड करते हो आपके सामने आया, या उसकी स्मेल अच्छी नहीं है, आपको थोड़ा गला सड़ा नज़र आ रहा है, उसमें कुछ वाइट कलर के जैसे देखा, जैसे मतलब आप फंफूद भी बोलते हैं उसको, फंगस लग जाती है वाइट कलर की, तो वो पशु को कभी ना मत खिलाओ। उसको निकाल के आप उसको साइड में रख दो, जहाँ आप उसको खाद के रूप में, मतलब जैसे आप कंपोस्ट वगैरह बनाते हो अगर, या उसको उसको खिलाना नहीं है, बस आप उसे कुछ भी कीजिए। और अगर आपने एंटीबायोटिक से ट्रीट किया है पशु को, तो प्लीज़ आप उसका दूध यूज़ मत कीजिएगा, बेचिएगा भी मत, क्योंकि ये हेल्थ के रिलेटेड है, क्योंकि ह्यूमन कंजक्शन के चला जाएगा। मान लो आपने उसको जैसे इंडिया में वो बाइक पे आते हैं दूध लेने लोग, और यहाँ आप डेयरी पे डालते हो, क्योंकि यहाँ पे तो कोई टेस्ट, इंडिया में तो कोई टेस्ट करेगा नहीं आपका दूध कि इसमें एंटीबायोटिक है या नहीं। अगर हमारे चला जाए, एवरी डे हमारे दूध का तकरीबन 15 डिफरेंट टेस्ट होते हैं, पेनिसिलिन का भी होता है, एंटीबायोटिक का। अगर आपका एंटीबायोटिक पकड़ा गया तो हर रोज़ होता है वो। अगर दूध में एंटीबायोटिक आ गया तो
जितना भी दूध था उस टैंकर के अंदर, तकरीबन होता है आई थिंक 25-30 हज़ार लीटर, तो वो सभी का फ़ाइन आपको पड़ेगा, क्योंकि वो पूरा दूध में पेनिसिलिन मिक्स हो गया आपके हर्ड की वजह से। क्योंकि जब वो दूध उठाते हैं तो हर फार्म का एक सैंपल भी निकालते हैं। आप, मेरी एक वीडियो है, ये मेरे यूट्यूब चैनल पर देख लीजिएगा, जिसे वो ट्रक कैसे आके दूध पिक करता है, वो कैसे वो सैंपल ले रहा है, वो पूरा उसमें शो किया हुआ है, ड्राइवर कैसे सब कुछ करता है। और दूसरी बात, उसी जब वो दूध ले रहा होता है, जब उसने दूध पूरा उसने पिक कर लिया, जब वो सैंपल निकालेगा, और सैंपल रखने के पहले वो एक चिप होता है उसके पास, हल्का सा चिप, तो वो एक बूंद उस चिप में डाल देगा ऐसे सैंपल लेके अपनी सैंपल में से, और उस चिप के अंदर डाल के उसको लॉक करके अंदर रख देगा। वो चला जाएगा ड्राइव करके, और जब तक वो 10-15 मिनट लेता है उसका रिजल्ट आने में, वो ट्रक ड्राइवर के पास। तो जब वो नेक्स्ट फार्म पे जाएगा, उतरेगा, उतरने के बाद सबसे पहले वो निकाल के वही देखेगा कि पिछले फार्म से मैं दूध लेके आया हूँ, उसमें वो जैसे प्रेगनेंसी स्टिक होती है, मतलब उसमें एक लाइन आ गई तो इसका मतलब ये है, 2 लाइन इसका मतलब ये है, तो सेम वो एक स्टिक टाइप होता है। अगर आपके में पेनिसिलिन है तो उसकी मान लो कोई लाइन सिस्टम होता है कि ये लाइनें आ गई तो उसका मतलब आपके दूध में पेनिसिलिन है, और उसके बाद वो अगले फार्म से दूध नहीं उठाएगा, सीधा फैक्ट्री में फ़ोन करेगा कि मेरे पिछले फार्म से मैं दूध लेके आया हूँ, इसमें पेनिसिलिन था, तो वो दूध कंपनी में जाके डंप करके आएगा पूरा, ऐसे बस ऐसे उसको खोल देंगे टैंकर को, पूरा डंप कर देंगे, और फिर अपने को फाइन लगेगा, तो फिर टैंकर को धोएगा, फिर वापस दूध उठाने आएगा दूसरों का। तो इस तरह से मैस्टाइटिस है सर जी, इस तरह से हम ट्रीटमेंट करते हैं, ये इसकी प्रिकॉशंस हैं, और इसका पूरा रिकॉर्ड रखना पड़ता है कि कौन सी गाय को कब कितना, कौन सी ड्रग लगाई थी, कितने दिन लगाई थी, इसका इलेक्ट्रॉनिक रिकॉर्ड भी रखना पड़ता है। क्योंकि जब हमने पशु बेचना है या सेल करना है या बाय करना है यहाँ पे, तो जो बाय करने वाला बंदा होगा वो पूरे हर्ड का डिटेल मांगेगा। मान लो उसने मेरी 100 गाय सेलेक्ट कर ली कि मैंने ये बाय करनी है, तो मैं उस 100 गायों का पूरा बायोडाटा प्रिंट करके उसको देना पड़ेगा मेरे को, तो वो रीड करेगा, उसमें टोटल आएगा कि कब क्या क्या कुछ हुआ था। इवन वो मेरे लिए भी अच्छा है, क्योंकि जब मैंने कल करने हैं पशु, मान लो कोई गाय अच्छी परफॉर्मेंस नहीं दे रही, तो मैं बस वो अपने कंप्यूटर में बैठूंगा, पूरे हर्ड का मैं डिटेल, मतलब मैं उसको सॉर्ट कर सकता हूँ कि मैं क्या देखना चाहता हूँ, हाईएस्ट मैस्टाइटिस गाय से देखना चाहता हूँ या प्रोडक्शन की तरफ से देखना चाहता हूँ, तो वो भी जो भी नंबर मेरा कंप्यूटर बताएगा कि ये जो गाय थी, ये इनका मैस्टाइटिस इनको मैस्टाइटिस रहा है, इनकी मेडिसिन हाई थी, तो मैं उनको कल कर सकता हूँ। तो ये भी मतलब हमें रिकॉर्ड रखना पड़ता है, गवर्नमेंट के लिए भी और हमारे लिए भी। सो ये तो है सर जी पूरा हम जो करते हैं। उम्मीद करता हूँ आप सभी को वीडियो अच्छा लगा होगा, और मैं यूँ ही कोशिश करूँगा कि हिंदी में भी आपकी वीडियो में बनाता रहूँगा। अगर आपको चाहिए कोई और वीडियो, आप चाहते हो कि मैं पिछली वीडियो में से कोई हिंदी में उनको कन्वर्ट करूँ, तो आप मेरे को कमेंट कर दीजिएगा। मैं कोशिश करूँगा कि मैं जो पंजाबी में पहले मैंने वीडियोस बनाई हैं मैं उनको हिंदी में कर दूँगा। और दूसरा, अगर आप पहली बार चैनल पे आए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ताकि आपको अपडेट नोटिफिकेशन मिलती रहे। आप सभी का शुक्रिया, आप ऐसे ही हौसला अफजाई करते रहें, कमेंट्स की करते रहें, और जितना मेरे को पता होगा मैं आपको ज़रूर बताऊंगा। और अभी मैं एक और वीडियो अभी बनाऊंगा उस पर, थोड़ा जॉब्स पे, कि सभी लोग ऐसा बोल रहे हैं कि हमें जॉब दिला दो, तो अभी मैं थोड़ा एक्सप्लेन करूंगा कि और क्या प्रॉब्लम्स हैं, क्यों न्यूजीलैंड में वर्क फ्रॉम नहीं लगता। तो ठीक है सर जी, थैंक यू सभी का, नमस्कार। ओह माय गॉड, व्हाट डू यू वांट टू से? सभी को नमस्कार, सत श्री अकाल बोल। यस, बोल। सभी को नमस्ते, नमस्ते, सत श्री अकाल। सत श्री अकाल। चैनल सब्सक्राइब कर लें। कर ली। थैंक यू। थैंक यू।